वेलकम टू माय चैनल। आज हम आपको घरेलू दवा बताने जा रही हूँ। सर्दी, खांसी, बुखार जैसे भी शुरू होता है, आजकल के लोग तुरंत ही दवा के लिए मेडिकल में चले जाते हैं, लेकिन वो तो आराम हो जाता है, बाद में वापस फिर हो जाता है। तो आज ये जो मैं दवा बता रही हूँ, इसको खाने से पुरानी सर्दी खांसी ठीक हो जाएगी, कभी नहीं जमेगा और बच्चे बड़े सबके लिए फ़ायदेमंद है। कोई भी इसको खा सकता है। खांसी की दवा बनाने के लिए हमें 100 ग्राम अदरक, 100 ग्राम हल्दी, 100 ग्राम गुड़ और 25 ग्राम काली मिर्च। सबसे पहले हम काली मिर्च को पीस लेंगे। हम काली मिर्च को बारीक पीस लिया है और एक जो 100 ग्राम अदरक है, हमने पहले से अच्छे से धोकर इसको छील लिया है। धोकर छीलकर अब हम इसको मिक्सी में पीसेंगे। इस अदरक को हमने बारीक पीस लिया है। ये हमारा कढ़ाई गरम हो गया। अब ये गुड़ जल्दी से पिघल जाए, इसलिए हम इसको चाकू से बारीक काट के ऐसे डाल रहे हैं। अब गुड़ हम धीमी आंच पे इसको पिघलाएंगे। धीरे धीरे पिघल जाएगा। गुड़ को पिघलने में 5 मिनट का समय लगा। अब हम इसमें हल्दी को हम भूनेंगे नहीं, कच्ची ही हल्दी ऐसे। ये हल्दी को हमने भूंजा नहीं है, गुड़ पिघल गया, उसमें हम ऐसा हल्दी का पाउडर डाल दिया। हल्दी और गुड़ मिक्स हो गया है। अब इसमें हम पिसा हुआ अदरक का पेस्ट डालेंगे। पिसा हुआ अब इसको हम 2 मिनट के लिए ऐसे छोड़ देंगे आग के ऊपर ही। 2 मिनट हो चुके हैं, सारे मटेरियल मिक्स हो गए हैं। अब हम गैस बंद करेंगे। हमने गैस बंद कर दिया। अब ये ठंडा हो जाएगा तो हम किसी कांच के बर्तन या तो स्टील के बर्तन रखना है इसको। ये दवा अभी हमारा बन के तैयार हो गया है। अब इसको ऐसा ढक के रख दीजिए। बच्चे का सर्दी खांसी है या पुरानी खांसी है या बड़े लोग भी खा सकते हैं, छोटे बच्चे भी, सबके लिए ही फ़ायदेमंद है। और इसको ऐसे ढक के रख दीजिए, फ्रिज में नहीं रखना। और जो इससे तो ठीक हो जाएगा, अभी नहीं तो ख़त्म हो जाएगी तो आप फिर बना के रख दीजिएगा। बहुत ही अच्छी दवा है। शाम पानी के साथ या फिर दूध के साथ भी ले सकती हो और एक ख़राब भी नहीं होगा। 1-2 महीना तक ऐसा ख़राब नहीं होता है। ये हमारी सर्दी खांसी की दवा तैयार है।